बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुस्तुल नज़ला ज़ुकाम और खांसी ये बदलते मौसम की आम बीमारियां हैं। सर्दियों की तो आमद के साथ ही नज़ला ज़ुकाम, बुखार और खांसी आम बीमारियां बनकर सामने आ जाती हैं, जिनसे हर दूसरा फर्द मुतासिर नजर आता है। इनके अलावा ठंड के सबब दीगर अलामात जैसे सर दर्द, सर्दी लगना, जिस्म दर्द और नाक बहना मौसम सरमा का दौरानिया मुश्किल बना देती हैं, जो साल में तकरीबन हर शख्स को एक बार जरूर होती हैं। तिबी माहिरीन के मुताबिक नज़ला ज़ुकाम में आपको भरपूर गिजाइत और मजबूत कुव्वत मदाफत की अशद ज़रूरत होती है, ताकि नज़ला और ज़ुकाम के वायरस से लड़ने के लिए दरकार ताकत हासिल की जा सके। अगर नज़ला और ज़ुकाम जल्द ठीक ना हो तो अलर्ट हो जाना चाहिए, क्योंकि मुसलसल नज़ला रहने से बाल जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं, नज़र कमज़ोर होने का अंदेशा होता है, दिमागी सलाहियत में कमी आती है, कान और सांस के अमराज पैदा होते हैं। इसके अलावा मजीद भी कई तकलीफ दे अमराज लाइक हो सकते हैं। अतिबा का कहना है कि मौजूदा दौर में नज़ला और ज़ुकाम को नुकसानदेह बीमारियों में शुमार किया जाए तो गलत ना होगा। इसकी वजह यह है कि तिब्बी माहिरीन के मुताबिक मेडिकल फील्ड में ताहाल नज़ला और ज़ुकाम की कोई मौसर दवा नहीं बन पाई। ऐसे में सदियों से आजमूदा कुछ देसी टोटके हैं, जिनकी तस्दीक मेडिकल साइंस भी करती है। तो आज हम आपको घरों में इस्तेमाल होने वाले चंद ऐसे टोटके बताएंगे जो ऐसी किसी भी सूरत हाल में आपको बहुत फायदा देंगे। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। नंबर 1, शहद। शहद बलाई निज़ाम तनफ़ुस की बीमारियों जैसे नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के लिए इलाज के लिए खास तौर पर मौसर नुस्खा है और एंटीबायोटिक्स का महफूज मुतबादल है। ये बात बरतानिया में होने वाली एक नई रिसर्च में सामने आई है। शहद को एक अरसे से बच्चों में गले की सूजन, खांसी और बंद नाक के इलाज के टोटके के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था, लेकिन अब कुछ जदीद ताकीकी रिपोर्ट्स में देखा गया है कि ये बालिग अफराद में भी इन बीमारियों से निजात दिलाने में मदद देता है। इस नई ताकीक से साबित हुआ है कि शहद अद्वियात के मुकाबले में ज्यादा मौसर साबित हो सकता है, खास तौर पर खांसी की शिद्दत में। मुहक्किकीन के मुताबिक बालाई निज़ाम तनफ़ुस के अमराज में एंटीबायोटिक्स तजवीज़ करना बहुत आम है, मगर ये अद्वियात गैर मौसर और नामुनासिब हो सकती हैं। तिबी माहिरीन ने कहा है कि चूंकि आमतौर पर ऐसी बीमारी की अक्सरियत वायरल होती है, तो डॉक्टरों को एंटीबायोटिक्स के मुतबादल के तौर पर शहद को तजवीज़ करना चाहिए, क्योंकि ये ज़्यादा मौसर और कम नुकसानदेह है, जबकि इसके इस्तेमाल से जरासीमों की मजामत से पहुंचने वाले नुकसान का खतरा भी नहीं होता। दर हकीकत लोग जितना ज़्यादा एंटीबायोटिक्स अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, बैक्टीरियाज की जानिब से इतनी ज़्यादा मजामत की जाती है, जिसको आलमी अदारे सेहत की जानिब से आलमी सतह पर अवामी सेहत के लिए खतरा करार दिया गया है। मगर शायद इस खतरे के खिलाफ इंसानियत का अहम दिफा साबित हो सकता है। नंबर 2, दालचीनी और शहद की चाय। ये जुकाम के लिए इंतहाई मुफीद है। एक चाय की चम्मच के मसावी दालचीनी का सफूफ खोलते पानी में 20 मिनट तक ढककर दम देने के बाद इसमें बकदरे जायका शहद मिलाकर दिन भर में 1 से 3 प्यालियां पी जा सकती हैं। साथ ही आम चाय में पत्ती के साथ एक टुकड़ा दालचीनी का डालकर इसे अच्छी तरह जोश दें। जब जायकेदार और सेहतबख्श चाय तैयार हो जाए तो मज़े से चुस्कियां लेकर पी लें। इंशाल्लाह जुकाम से फौरन आराम मिल जाएगा। नंबर 3, लहसुन। नज़ला, जुकाम और खांसी में लहसुन को जादुई टॉनिक माना जाता है, जो न सिर्फ बलगम को खारिज करता है बल्कि इससे गले और गदूद का वर्म भी कम हो जाता है। लहसुन को पीसकर शहद में मिलाकर खाने से आफाका होता है। नंबर 4, भाप लेना। मौसम बदलते ही छोटे बच्चे फौरन ही नज़ला, जुकाम, खांसी और ठंड की लपेट में आ जाते हैं। अक्सर माएँ आज भी दवाओं की बजाय पुराने जमाने के जोर असर आजमूदा टोटके तो इस्तेमाल करती हैं, लेकिन छोटे बच्चों को भाप देने से घबराती हैं। हालांकि भाप नज़ला जुकाम में जादुई असर रखती है। इसका आसान तरीका यह है कि किसी जग या बाल्टी में उबलता हुआ पानी डालकर माँ बच्चे को लेकर उसके करीब बैठ जाए, तो बच्चे तक आसानी भाप के असरात पहुंच जाएंगे। लाजिम है कि कमरे का दरवाजा और खिड़कियां बंद हों, ताकि हवा का गुजर न हो सके। भाप में सांस लेने से नाक से हलक तक का अंदरूनी हिस्सा नज़ले की रतूबत से साफ हो जाता है। इसके अलावा नाक की बंदिश से होने वाली घुटन और बेचैनी दूर हो जाती है। साफ पतीली में 3/4 पानी भरकर इसे उबाल लें, फिर एहतियात से उतार कर मेज पर रखें। सर को साफ कपड़े या तौलिए से लपेटकर भाप की तरफ चेहरा झुकाकर इसमें गहरे सांस लेते रहें। पानी में यूकलिप्टस ऑयल की चंद बूंदें शामिल कर ली जाएं, तो नाक खुलने और वायरस खत्म होने का अमल और भी मौसर हो जाता है। सफेदे के दरख्त के ताज़ा पत्तों से भी ये काम लिया जा सकता है। खोलते पानी में इसके मुट्ठी भर पत्ते शामिल कर लें। इस अमल से नाक खुलने के अलावा गले की खराश और खांसी को भी आराम मिलता है और नज़ले के हमले का मुकाबला करने में आसानी हो जाती है। ये अमल 5 से 10 मिनट तक करें। नंबर 5,
सेब और लौंग। एक दरमियाने साइज का सेब ले लें, सुर्ख या सब्ज दोनों सेब ले सकते हैं। फिर एक चम्मच लौंग ले लें। इसके बाद लौंग डंडी की तरफ से सेब पर तरतीब के साथ लगा दें। लौंग से सारे सेब को पुर करके रात को किसी कपड़े में बांध कर ओस में रख दें। सुबह इसे फ्रिज में रख दें। इसी तरह 3 से 4 दिन रात को इसे ओस में रखना है और दिन को फ्रिज में रखना है। इसके बाद लौंग सेब से निकाल लेने हैं और सेब खा लेना है। अगर घर के 2 अफराद को जुकाम वगैरह की शिकायत है तो दोनों आधा आधा सेब भी खा सकते हैं। अब जो लौंग हमने सेब में से निकाले हैं उन्हें धूप में खुश्क करके पीस लें और इसमें बराबर मिकदार में काली मिर्चें भी शामिल कर लें। फिर आधा कप शहद मिलाकर अच्छी तरह मिक्स कर दें। ये एक बेहतरीन किस्म की माजून तैयार हो जाएगी। घर में किसी बड़े का गला खराब है, बोलने में मुश्किल पेश आ रही है या नज़ला जुकाम की शिकायत है तो थोड़ी सी ये माजून चाट लें। अगर किसी का बीपी लो है तो 1 चम्मच माजून को नीम गर्म पानी में डालकर पिएं। अगर छोटे बच्चे को गले का कोई मसला है तो 1 चुटकी लौंग और काली मिर्च का सफूफ लें। इसमें 1 चम्मच शहद डालकर वक्फे वक्फे से बच्चे को चटाएं। इंशाल्लाह ये गले के तमाम अमराज में बहुत फ़ायदा देगा। और इसके अलावा छाती पर बलगम का जम जाना, सांस में तकलीफ होना, सांस का उखड़ उखड़ कर आना या क्याना, ये माजून इन सब के लिए दवा का काम करती है। अब ये नुस्खा बनाकर घर में रख लें। जब भी घर वालों में या अजीज़ो अकारीब में कोई इन मज़कूरा अमराज में मुब्तला हो तो ये इस्तेमाल करवाएं। इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा देगा। नंबर 6, हल्दी और काली मिर्च। ये कम खर्च और आजमूदा देसी इलाज, जिसे दुनिया भर में गोल्डन पेस्ट कहा जाता है, आपको डॉक्टर की लंबी चौड़ी फीसों और महंगी दवाइयों से भी बचाएगा। इसका अहम तरीन जुज हल्दी है, जिसके तिबी फ़वाइद का तो तिबे कदीम और जदीद के माहिरीन भी एतराफ़ करते हैं, बल्कि इसे मुख्तलिफ बीमारियों में इस्तेमाल करने का मशवरा भी देते हैं। इस सुनहरी पेस्ट को बनाने के लिए आपको जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी उनमें हल्दी पाउडर 60 ग्राम, 1 गिलास पानी, पिसी हुई काली मिर्च 3 चाय के चम्मच, जैतून या नारियल का तेल 70 मिलीलीटर यानी तकरीबन 1 तिहाई कप। एक बर्तन लें और इसमें 1 गिलास पानी डालकर इसे हल्की आंच पर रख दें। कुछ देर गर्म होने दें, लेकिन पानी इतना गर्म ना हो कि उबलने लगे। अब इस पानी में हल्दी पाउडर डालकर चमचे से हिलाते जाएं ताकि 5 से 10 मिनट में पेस्ट बन जाए। वाज़ेह रहे कि चूल्हे की आंच सिर्फ इतनी होनी चाहिए कि पानी गर्म रहे लेकिन उबलने ना पाए, वरना हल्दी के मुफीद अज्जा ज़ाया हो जाएंगे। पेस्ट बन जाने के बाद इसमें 3 चाय के चमचे पिसी हुई काली मिर्च और 70 मिलीलीटर जैतून या नारियल का तेल शामिल कर दें और इसी तरह हल्की आंच पर इसमें चमचा हिलाते रहें यहाँ तक कि ये तमाम अज्जा मुकम्मल तौर पर यकजान हो जाएं। अब इसे चूल्हे से उतार लें और ठंडा होने दें। गोल्डन पेस्ट तैयार है, जिसे आप बोतल में बंद करके तकरीबन 2 हफ्ते तक फ्रिज में महफूज रख सकते हैं। अलबत्ता इसके बाद ये काबिल इस्तेमाल नहीं रहेगा। अब इसका तरीका इस्तेमाल जान लें। इस पेस्ट की 1 से 2 खाने के चमचों जितनी मिकदार रोजमर्रा खाने के साथ चटनी की तरह खाई जा सकती है। नंबर 7, कुलंजी। अब आपको आखिरी नुस्खा बताते हैं। इन तमाम नुस्खों में से जो आपको आसान लगे वो बनाकर रख लें और हस्बे ज़रूरत इस्तेमाल करें। इस नुस्खे में जो अज़ा शामिल होंगे वो ये हैं: 1 गिलास पानी और 1 चम्मच कुलंजी। अब एक छोटा सा बर्तन ले लें, इसमें 1 गिलास सादे पानी का डाल लें, फिर एक छोटा चम्मच कुलंजी शामिल कर लें। इसकी तासीर गर्म होती है। ये नज़ला ज़ुकाम, खांसी, रेशे और बलगम के अमराज के लिए नहायत मुफीद है। इन दोनों अज़ा को मिक्स करके आप इस बर्तन को दरमियानी आंच में 5 से 7 मिनट चूल्हे पर रखें और इसको पकाएं। 7 मिनट बाद आप इसका ढक्कन ढांप दें और हल्की सी आंच पर दम लगा दें। तकरीबन 3 मिनट तक आप इसको दम पर रखें। कुछ मिनट में ही कलौंजी की चाय तैयार हो जाएगी। इसको किसी कप में डाल लें। रेशे और बलगम से छुटकारा हासिल करने के लिए आपने कलौंजी की ये चाय 10 से 15 दिन रोजाना निहार मुंह पीनी है। इसको पीने से इंशाल्लाह आपके नाक और मुंह से बहने वाला बलगम बिल्कुल खत्म हो जाएगा। बाज़ औक़ात गले में बलगम अटकने की शिकायत होती है, वो शिकायत भी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। कम उम्र बच्चों को ये नुस्खे इस्तेमाल ना करवाएं।